तो भैया हमें ना एक चीज़ पे हमें और गौर देने की ज़रूरत है। जैसे कि जब हम डीजल गाड़ी हो या पेट्रोल गाड़ी हो, कई बार जब हम जैसे कि गाड़ी के अंदर मिसिंग वगैरह होती है, तो कई बार हम ज़्यादातर हम हेड को खोलते हैं, उसके बाद बाल वगैरह भी करवा लेते हैं। लेकिन भैया इम्पोर्टेंट हमारे लिए ये भी देखना होता है, कोई कनेक्टिंग रॉड वगैरह तो बेंड नहीं है। तो मैं इस गाड़ी को चेक कर रहा हूँ, इसका कोई कनेक्टिंग रॉड, हालांकि इसका कनेक्टिंग रॉड बेंड नहीं है, लेकिन ये इन्फॉर्मेशन है हम सभी मैकेनिक भाइयों के लिए, या डीजल इंजन हो या पेट्रोल इंजन हो। कई बार डीजल इंजनों में मैंने देखा है कि मिसिंग की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है, या वो जब कनेक्टिंग रॉड बेंड हो जाती है तो जो उसका पोजीशन है वो सही जगह पे नहीं जाके लगता है, मतलब जो पोजीशन पे जो पिस्टन आना चाहिए वो नहीं आ पाता है ना। बहुत ज़्यादा बेंड होने के कारण इंजन के अंदर से मिसिंग ही नहीं जाती है। इंजेक्टर करा दिए, हेड करा दिया, और भी बहुत सी चीज़ें होती हैं। तो ये भी एक मिसिंग का कारण है। हमें जो पिस्टन है उसे टॉप पे चेक करना है, क्या वो सही जगह पर है जहाँ वो स्तर होना चाहिए, क्या ये ऊपर आ रहा है सही से। अगर वो इतना भी रहता है तो ये समझो कि हमारा जो कनेक्टिंग रॉड है, ये देखिए मेरी उंगली जा रही है ना, ये देखिए ठोकर, तो ये समझो कि वो कनेक्टिंग रॉड बेंड है। तो हम इस तरह से पहचान सकते हैं कनेक्टिंग रॉड बेंड। और ये हमें चेक भी करना चाहिए कनेक्टिंग रॉड जो बेंड होता है, एक बार हम इंजन घुमा के भी हमें देखना चाहिए। मैं तो भाई पूरी संतुष्टि करता हूँ, जब भी कोई भी काम करता हूँ तब मैं आगे बढ़ता हूँ। तो फाइनली मैं इसके हेड को लेथिंग पे ले जा रहा हूँ करवाने के लिए, और इसमें मुझे रिंग भी डालने हैं। मैं रिंग भी डालूँगा क्योंकि गाड़ी जो है ये हीट भी हो गई थी, और वैसे भी जो स्लिप का जो फेस है वो भी सही है, कोई कैसा भी स्क्रैच नहीं है इसके अंदर। तो ये भी हमें चेक करना चाहिए। कई बार गाड़ी हीट होने के बाद निशान आ जाते हैं ना स्लिपों पे जो है निशान आ जाते हैं, ये भी हमें चेक करना बहुत ज़रूरी है। तो थैंक यू।